दोस्तों ये है यहाँ पे हमारे पास बॉक्स ऑनर 10 लाइट का टिपिकल ऑनर के फैशन दोस्तों बॉक्स है बिल्कुल ब्लू कलर का। और यहाँ दोस्तों बात करते हैं अगर फोन की तो यहाँ पे हालांकि हमको प्राइस दोस्तों नहीं मालूम, लेकिन यहाँ पे लिखे हैं कुछ मेन फीचर्स हैं। दोस्तों बात होती है जो रियर कैमरा है वो है 13+2 मेगापिक्सल का, जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है वो है 24 मेगापिक्सल का। बैटरी दोस्तों है यहाँ पे 3400 mAh की, जो स्क्रीन है वो है 6.21 इंचेस का। दोस्तों ये दोस्तों फिलहाल ये जो अभी वर्जन है ये है 4GB रैम 64GB स्टोरेज वाला, जहाँ पे इसका कलर है सफायर ब्लू। तो दोस्तों बिना किसी टाइम वेस्ट किए करते हैं सीधा यहाँ पे इसको अनबॉक्स और देखते हैं कि क्या निकलेगा बॉक्स के अंदर और कैसा है ये ऑनर का फोन ऑनर 10 लाइट, जहाँ पे दोस्तों नॉच है। दोस्तों ये मुझे स्टाइल की बहुत ही छोटी सी। तो यहाँ पे दोस्तों बॉक्स खोलते ही सबसे पहले हमारे पास में रखा है ये फोन। बात दोस्तों करते हैं बाकी कंटेंट्स की, तो है कुछ बेसिक आए में स्टिकर्स। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ये जो सेक्शन है ये लेके आता है हमारे लिए कुछ बेसिक रीडिंग मटेरियल। साथ दोस्तों है यहाँ पे सिमुलेटर टूल, जो कि बहुत जरूरी चीज बन जाती है भैया, कभी भी अगर आप जाएं कहीं जंगल में फंस जाएं तो ये चीज आपके काम आ सकती है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ये है हमारे पास में एक बेसिक सा सॉफ्ट केस इस फोन के लिए, जो इसकी सुरक्षा को बनाए रखेगा अगर कभी हाथ से फिसल जाता है नीचे। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे नीचे बाकी कंटेंट्स की, तो हमारे पास में है ये एक चार्जर। और यहाँ पे दोस्तों इसका जो आउटपुट है वो है 5 वोल्ट 2 एम्पियर। दोस्तों ये एक स्टैंडर्ड चार्जर है। और यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं अगर केबल की, तो ये है ओके USB टू आई थिंक माइक्रो USB है। जी हाँ, USB टू माइक्रो USB केबल। आई होप कि यार आगे हमको जल्दी ही मिल जाए टाइप सी, तो मजा आया ना, मतलब अभी सब जगह टाइप सी हो। तो माइक्रो USB, तो यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं फोन की, तो कुछ ऐसा है ये फोन ऑनर का 10 लाइट, जहाँ पे दोस्तों जो डिजाइन है पीछे का वो है टिपिकल ऑनर फैशन में, जहाँ पे आपको ऐसा दोस्तों मिलता है कुछ पैटर्न सा लुक। और ये काफी दोस्तों करता है रिजेंबल, अगर आप देखते हैं ऑनर के 8X को तो काफी दोस्तों आपको डिजाइन मिलता है वही एकदम ब्राइट ब्लू कलर्स के साथ में। मैं एक बार इन स्टिकर्स को निकालता हूँ ताकि उसको और बेहतर तरीके से देख पाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों ऐसा है कुछ डिजाइन, जहाँ पे जो ब्रांडिंग है वो दोस्तों हुई है यहाँ पे हॉरिजॉन्टल तरीके से। यहाँ पे लिखा है ऑनर, लिखा है AI कैमरा, और यहाँ पे दोस्तों है ड्यूअल रियर कैमरा सेटअप 13+2 मेगापिक्सल के। इसके दोस्तों यहाँ पे है पीछे की तरफ फिंगरप्रिंट स्कैनर। बाकी दोस्तों बात करते हैं अगर फोन की, तो ये काफी एकदम लाइट वेट और कॉम्पैक्ट दोस्तों लगता है हाथ में मेरे को फोन पहले लुक में। मैं दोस्तों करता हूँ बूट। चलिए दोस्तों बात करते हैं फिजिकल ओवरव्यू की। तो यहाँ पे भैया फोन में तो बैटरी थी, फोन दोस्तों यहाँ पे ऑन होना शुरू हो चुका है। बात दोस्तों करें फिजिकल ओवरव्यू की, तो यहाँ पे आपको मिलता है फोन में राइट साइड में ये सबसे पहले है पावर लॉक अनलॉक बटन से ठीक ऊपर है यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर। ऊपर दोस्तों मिलता है आपको यहाँ पे सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए। और इसके अलावा ये है दोस्तों यहाँ पे सिम ट्रे। मैं एक बार चेक करता हूँ कि यहाँ पे आपको क्या ये डेडिकेटेड स्लॉट देगा या फिर ये होगा एक हाइब्रिड सिस्टम। तो यहाँ पे ओके दोस्तों ये एक हाइब्रिड स्लॉट है, आपके पास में ऑप्शन है डुअल सिम लगाओ या फिर लगाओ एक सिम और एक मेमोरी कार्ड। और यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं अगर बाकी चीजों की, तो आपको फोन में लेफ्ट साइड में कुछ भी नहीं मिलता है, बिल्कुल क्लीन लेआउट है। और नीचे की तरफ यहाँ पे दोस्तों है आपके लिए एक 3.5 mm वाला हेडफोन जैक, बहुत जरूरी चीज। इसके अलावा है यहाँ पे प्राइमरी माइक्रोफोन, माइक्रो USB पोर्ट और स्पीकर ग्रिल। तो यहाँ पे दोस्तों अभी जो है ये है कुछ ऐसा फोन। मैं उसके बाद बात करते हैं कि कैसा मिलेगा आपको इसके अंदर कुछ और। अगर हम बात दोस्तों करते हैं यहाँ पे फीचर्स वगैरह के मामले में क्या क्या ऑप्शन मिलने वाले हैं। बाकी दोस्तों डिस्प्ले है वो अगर आप देखते हैं यहाँ पे इसी स्क्रीन पे, तो आप देख पाएंगे क्लियरली कि आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ पे जो है हल्का सा मिलता है कटआउट। और यहाँ पे दोस्तों आप देखते हैं इस कटआउट में तो मिलेगा फ्रंट फेसिंग कैमरा 24 मेगापिक्सल का। इसी के ठीक ऊपर दोस्तों है यहाँ पे ईयरपीस। और बाकी दोस्तों नीचे की तरफ आपको मिल जाती है हल्की सी चिन, लेकिन जो आपको मिलता है ऑल इन वन डिजाइन वो काफी ज्यादा बेजल और ऐसे में 6.2 इंच का डिस्प्ले काफी कॉम्पैक्ट फॉर्म में आ चुका है। दोस्तों कर लिया अपने फोन को सेट। और ये है दोस्तों यहाँ पे हमारे पास में ऑनर 10 लाइट अपने EMUI सॉफ्टवेयर के साथ। दोस्तों बात करते हैं अगर फोन के बारे में कुछ और डिटेल्स दोस्तों जाते हैं यहाँ पे सिस्टम में पता लगा दोस्तों यहाँ पे क्या है अबाउट फोन में इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे दोस्तों हम देखेंगे कि फिलहाल ये चलता है एंड्रॉइड वर्जन 9 पे। तो यार ये काफी अच्छी बात है। और यहाँ पे दोस्तों इनफैक्ट जो प्रोसेसर है वो है Huawei का हाई सिलिकॉन किरिन 710। तो ये दोस्तों अपने आप में एक काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग प्रोसेसर है अगर आपसे बात करता हूँ मिड रेंज फोन की। बाकी दोस्तों 4GB का रैम वेरियंट है। और जो स्टोरेज दोस्तों 64 उसमें से फिलहाल जो अवेलेबल है फर्स्ट बूट के बाद में वो है 53.96 GB। और यहाँ पे दोस्तों सिक्योरिटी पैच जो है वो है नवंबर के महीने का। और बाकी दोस्तों बात करते हैं इस फोन की, तो इसकी मेन हाईलाइट रहने वाला है वो दोस्तों इसका डिजाइन, जो कि आपको मिलता है यहाँ पे ऊपर की तरफ कि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है बहुत ही एक छोटा सा कटआउट जिसको कैमरा के चारों तरफ स्क्रीन में अकोमोडेट करने के लिए। और यहाँ पर दोस्तों इनफैक्ट जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है वो भी 24 मेगापिक्सल का, जो कि है इसकी एक मेन हाईलाइट। दोस्तों ये था फिर कंप्लीट पैकेज इस फोन का ऑनर 10 लाइट। और यहाँ पर दोस्तों जाते रहते अगर मैं करता हूँ जल्दी से चेक फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर को, तो मैं रखता हूँ यहाँ पे अपनी उंगली और फोन हो जाता है क्लियरली अनलॉक, मतलब टच और अनलॉक, टच और अनलॉक। बात दोस्तों करते हैं अगर फेस अनलॉक की, तो फिलहाल जैसे मैं इसकी तरफ अभी नहीं देख रहा हूँ, और जैसे मैंने इसकी तरफ देखा ये काफी दोस्तों होता है तेजी से अनलॉक, मतलब जैसे फोन बंद है और
सीधा का सीधा दोस्तों यहाँ पे हो जाता है अनलॉक, मतलब आपको लॉक स्क्रीन देखने को नहीं मिलता है, तो ये एक काफ़ी अच्छी बात है। बाकी दोस्तों बात करते हैं अगर एक खास बात की, तो यहाँ पे आपको मिलती है इसमें लगी हुई कुछ इस जगह पे 3400 mAh की बैटरी। बाकी तो आपको मालूम है कि प्रोसेसर कौन सा है और रैम और स्टोरेज कौन से आपको मिल जाएंगे इसमें अलग अलग वेरियंट्स। यहाँ पे दोस्तों एक 6 GB रैम 64 GB वाला वेरियंट भी होने वाला है। और अगर आपसे बात करता हूँ प्राइसिंग की, तो ये दोस्तों आपका काम है, आप करके बताओ गैस की इस फोन की प्राइस क्या हो सकती है। यहाँ तक मेरा आइडिया है, इसको ऑनर लॉन्च करने वाला है कुछ 15,000 के आसपास, और इसमें दोस्तों लॉन्च होगा 15 जनवरी को। बाकी आप दोस्तों मुझे बताओ कि आपको ये फोन कैसा लगा, इसके अंदर कोई ऐसा खास फीचर जो आपको ज्यादा पसंद आया हो, और आपके हिसाब से इस फोन की सही प्राइस क्या रहेगी ऑनर की तरफ से। दोस्तों बस ये था ऑनर 10 लाइट का एक वीडियो, और ऐसे में फोन डेफिनेटली नाम की तरफ से काफी लाइट भी है। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा।